हेलो फ्रेंड्स, माई सेल्फ डॉक्टर दीपिका खंडेलवाल और मैं एक आयुर्वेदिक डॉक्टर हूँ और इसीलिए मैं एक दवा के बारे में आपको बताने जा रही हूँ जो कि एक आयुर्वेदिक दवा है और इसका नाम एलादी बटी है। और इस दवा का सबसे अच्छा काम जो है सूखी खांसी में है। सूखी खांसी में ये बहुत ही अच्छा लाभ देती है और फेफड़ों से जितना कफ है उसको मतलब कि निकालने का काम भी करती है। टीबी अगर आपको हो रखी है तो टीबी वाले पेशेंट को जो खांसी है वो इससे ठीक हो जाएगी। तीसरी बात, अगर किसी को इतना खाँसी है, बुखार है और साथ में मतलब बेहोशी भी आ जा रही है बीच-बीच में, तो आप इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। दवा की डोज़ 1 से 2 टैबलेट दिन में 3 बार आप इस्तेमाल इसका कर सकते हैं, दूध के साथ या पानी के साथ। और ये दवा जो है आयुर्वेदिक जो पित्त और कफ़ज विकारों में अच्छा इसका इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि इस दवा में एला मीन्स इलायची, मुनक्का, खजूर, तेज पत्ता, दालचीनी ये सब इसके इंग्रीडिएंट्स हैं। तो इसका बहुत अच्छा रोल है और आप जानते हैं मुनक्का और खजूर तो वैसे भी खाँसी में बहुत अच्छा उनका रोल है और आप मुनक्का और खजूर का प्रयोग कर सकते हैं अपने डेली मतलब रूटीन में आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही अगर किसी को मतलब जैसे कफ नहीं निकल रहा है उस केस में तो इसका प्रयोग करना ही है, बेहोशी में करना है। साथ में अगर जी घबरा रहा है, जी मिचला रहा है तो उस केस में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर बॉडी में जलन कहीं भी है तो उसमें भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये थी आज की जानकारी एलादी बटी के बारे में। अगर इससे संबंधी किसी को कुछ और पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और मेरी जानकारी अच्छी लगे तो अपने दोस्तों में इस जानकारी को शेयर कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।